हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइज आज हम लोग बनाने वाले हैं एक वैक्यूम क्लीनर। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो वैक्यूम क्लीनर है वो कितनी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो गाइज आप लोग भी ऐसा वैक्यूम क्लीनर बनाना चाहते हो तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि गाइज ऐसा वैक्यूम क्लीनर बनाने में आपको ज्यादा कुछ सामान नहीं लगने वाला है। गाइज इस वैक्यूम क्लीनर को बनाने में सिर्फ 130 नंबर का एक मोटर लगा हुआ है और एक प्रोपेलर लगा हुआ है और एक लिथियम आयन बैटरी और एक स्पीड स्विच। बाकी सामान आपके घर पर मिल जाएगा। तो चलिए गाइज कैसे बनाया गया है, इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो शुरू करते हैं।